तो इसी बीच रुख करते हैं एक और बड़ी और अहम खबर की ओर। तो इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं श्रीमाधोपुर से। अचानक मौसम का मिजाज बदलता हुआ नजर आ रहा है। सुबह से ही आसमान में काली घटाएं छाई हुई हैं, काले बादल छाए हुए हैं, बिजली की तेज गड़गड़ाहट और हवाओं के साथ बारिश का दौर शुरू हो गया है। गर्मी से लोगों को राहत मिली है और एक बार फिर मौसम सुहावना हो गया है। तो ये बड़ी खबर है, बारिश से किसानों को भी राहत मिली है और किसानों की चिंता भी एक तरफ यहां बारिश ने बढ़ा दी है। तो सुबह से ही काले मेघ आसमान में दिख रहे हैं। खेतों में खड़ी फसल को नुकसान अधिक बारिश से हो सकता है। अगर ज़्यादा बारिश हुई तो खेतों में खड़ी फसलों को नुकसान हो सकता है। ऐसे में फसल कटाई का दौर जारी है। बारिश से फसल का नुकसान यहाँ पर फसल को देखने को मिल सकता है। तो लगातार गर्मी से तो राहत मिल ही रही है, लेकिन ऐसे में किसानों की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। लगातार बारिश का दौर जारी है। एक तरफ राहत है तो दूसरी तरफ आफत है। तो ये बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। खेतों में फसल की कटाई इस वक्त अचानक मौसम बदलने से किसानों को नुकसान हो सकता है, क्योंकि इस वक्त फसलों की कटाई का समय है और फसलों की कटाई की जा रही है। ऐसे में अगर ज़्यादा बारिश आई तो परेशानियां यहाँ पर देखने को मिल सकती हैं। किसानों की फसलों को नुकसान हो सकता है। मौसम लगातार बदल रहा है। तो लगातार बारिश जारी है और एक बार फिर मौसम